Good afternoon, students. So today we are going to read about prefixes and suffixes in English grammar. So as you can see, prefix and suffix are common in English, and their correct use can help enhance the language skills and deal with the unknown vocabulary easily. Let's understand what does prefix and suffix means. So what is prefix? The question is, what is prefix? So a prefix is a word that is added at the beginning of the root word to form a new word. Okay? A prefix जो है वो beginning में, root word के beginning में आता है, जिससे वो एक new word form हो जाएगा. A prefix word does not have any meaning of its own, but when added a root word, it modifies the meaning of the word. Prefix makes a word negative, indicate opinion, or show a repetition. So prefix से आपके word में negative भी हो सकता है, word अपना opinion indicate करते हैं उस word से, और repetition भी show होती है. जैसे for example, so here is unprefix. So with the help of unprefix, we have a word happy. So this is the root word. Okay, this is the root word. अब इसको आप happy में prefix मतलब पहले है ना लिखा हुआ है ना यहाँ पे. So added at the beginning है ना. Good afternoon, Harsh. So is the screen visible to you? Yes, ma'am. Okay. So we are reading about prefixes and suffixes. Okay. Yes, now you have to read this. Yes, ma'am. चलो करो यहाँ से. Prefixes and suffixes are common in English, and their correct use can help the language skills and then with the unlock over and let us understand with the prefix and suffix means. What is prefix? A prefix is a word that is adding at the beginning of the root word to form a new word. A prefix word does not have any meaning of this, but when adding to a root word, a move the meaning of the word. Prefix make a word negative in sense only of tone. Prefix example. On inscription, happy root word, append new word. The prefixes in you. Okay, Harsh. Yes, ma'am. हाँ, so आप अपने friends को बता दीजिएगा और ऋषि को भी बोल देना कि हिंदी और जो copies है ना homework वाली उसको के submit कर दीजिए. आपके ओरल एग्जाम के लिए हिंदी इंग्लिश की कॉपी से दोनों बन के सब लाके यहाँ पे सबमिट कर दीजिए. रजिस्ट्रेशन हाँ ओरल एग्जाम होगा उसके लिए. ठीक है. हाँ सो एज यू रेड नहीं नहीं सेकंड टर्म का. हाँ so as you have read about prefixes and suffixes, so prefix जैसा कि यहाँ पर तुमने पढ़ा अभी कि कौन से word होते हैं जो common English words होते हैं जिनको पहले लगा दिया जाता है ना, added at the beginning of a root word. root word आपका जो है, जो main root word है, main word है, उसके starting में ही हम लोग क्या add कर देते हैं, prefix word को. prefix जो भी word रहेगा वो root word के starting में आ जाएगा. a prefix word does not have any meaning of its own. जो prefix word होता है, अब जैसे ये prefix word है un, है ना, un आपका prefix है.
ये अन का कोई मीनिंग है? नो मैम, अन का कोई मीनिंग नहीं, तो प्रीफिक्स वर्ड का कोई मीनिंग नहीं होता है. प्रीफिक्स मेक्स अ वर्ड निगेटिव, या तो आप प्रीफिक्स लगाएंगे तो आपका जो वर्ड है वो निगेटिव हो जाएगा, या फिर ओपिनियन इंडिकेट करने के लिए भी प्रीफिक्स को लगाया जाता है ना, ओपिनियन इंडिकेट करने के लिए. सो अब एग्जांपल में देखिए क्या है. अन प्रीफिक्स, अन मींस हैप्पी में अगर आपने अन प्रीफिक्स ऐड कर दिया तो क्या न्यू वर्ड बनेगा बताइए. कौन सा न्यू वर्ड बनेगा? अनहैप्पी, करेक्ट. अगर आपने डिस प्रीफिक्स किसमें लगा दिया, ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइज में आपने डिस प्रीफिक्स लगा दिया तो क्या हो जाएगा, कौन सा? यस, डिस ऑर्गेनाइज्ड. सो ये हो गया आपका प्रीफिक्स का एग्जांपल. अभी हम लोग और एग्जांपल्स देखेंगे, पहले अब आ जाते हैं हम लोग सफिक्स पर. अभी जैसे प्रीफिक्स का आपने ऐड किया बिगिनिंग में, लेकिन सफिक्स इसका उल्टा है. सफिक्स को हम कहाँ ऐड करेंगे बताइए? सफिक्स जो है आपका ये कहाँ पे ऐड होगा बताइए. लास्ट में मैम, मिल्की और माइक. यस, सो सफिक्सेस आर ऑल्सो वर्ड्स दैट आर एडेड रूट वर्ड फ्रॉम अ न्यू वर्ड. सफिक्स एडेड एट द एंड ऑफ द रूट वर्ड, दिख रहा है यहाँ पे आपको? सफिक्स एडेड एट द एंड ऑफ द रूट वर्ड. तो सफिक्स को आप कहाँ ऐड करते हैं? एंड, है ना? सो इसको रीड करिए सफिक्स को. Yes, ma'am. The prefix suffix are also words that are adding to the group word to form a new word, but suffix are adding at the end of the root word. Suffix does change the meaning of the root word. It is adding to word, not make the word opposite and negative and except. To a simple change in class of the group word like a verb and change into adjective by adding a suffix. Yes. So, अब इसका example देखिए suffix का. Forget. Group word. Yes, forget को अगर आप किसमें लगा देंगे? फुल. फुल में अगर आप suffix लगा दिया तो forget के end में हमने लगाया तो क्या बन गया बताइए? Forget. फुल. हाँ, forget के साथ हमने फुल लगा दिया तो क्या आएगा? Forget. फुल, है ना? फॉरगेट फुल बन गया. ऐसे ही मैन हैप्पी के हैप्पी रूट वर्ड के लास्ट में क्या बनेगा? हैप्पी में हमने नेस लगा दिया तो क्या बनेगा? हैप्पीनेस. हैप्पीनेस. नेम हैप्पीनेस. Yes, happiness. And suffixes. So, rules देख लीजिए. Rules है. इसको पढ़िए एक बार. Use pen, happen,
Minus when adding for America and Sweden and they happen is much to the use after prefix self in example self depend self extend example husband example PC when adding to prefix do not change the suffix to or the object verb or root verb example and disappear it offering thing is referring to later or further when adding to suffix after adding to suffix there are something words that start with suffix that do not have any suffix adding to and like the word uncle may suffix can have some meaning to in may and all their suffix to mean opposite of or not similarly many suffix also have does some meaning like a suffix or when adding to any word will denote the action performed by the person example teacher not performing etc. Verbs are is also adding to word to an adjective and adverb to help when to think example to so because older soon because faster because become faster it is when suffix to is adding the suffix to the past base word can change this amounts the word when the base word and why or e example happy because happen cause become cause with the suffix are manager because manager like become like making with the suffix ing the fixture and end a vowel a then the base of what start when I will use in it are like with it is give मुझे वाला भी पढ़ना नीचे का give bottom or the example yes ma'am हाँ सो अब आपको मैं कुछ एग्जांपल्स दूंगी जिसको आपको सॉल्व करना है इतना प्रीफिक्स और सफिक्स समझ में आ गया कि नहीं यस मैम हाँ तो अभी कुछ एग्जांपल देंगे जिसको आपको सॉल्व करना होगा चलो तो इसमें देखो फर्स्ट वाला जो है क्वेश्चन कि आपको क्या करना है देखो फिल इन द ब्लैंक्स विद एडिंग सफिक्स लगाना है ठीक सफिक्स पहले आता है बिगनिंग में कि एंड में आता है बताओ मैं एंड में सफिक्स कब आएगा है ना तो एंड में आपको सफिक्स कौन कौन से लगाने हैं डम एबल ली फुल शेप और लेस ये आपके एग्जांपल्स है ठीक ये ऑप्शन है इसी में से आपको एक लगाना है चलो पहले वाले में बताओ द किंग रूल्ड हिज क्या होगा यहाँ पर किंगलेस किंग में आप क्या ऐड करोगे बेटा किंगलेस कोई भी वर्ड नहीं होता है किंगडम किंगडम है ना किंग में आप क्या ऐड करेंगे किंगडम Yes, sir. इतना समझो ना यहाँ पे
तो यहाँ पर आप मैम आवाज बहुत कट कर रही है। मैम आवाज कट के आ रही है। किंगडम आवाज वो कट रही है। तो यहाँ पे कौन सा प्रीफिक्स लगेगा बताइए। एबल। यस सो ये हो जाएगा आपका कंफर्टेबल है ना। चलो अब नेक्स्ट बताओ थर्ड वाले में क्या लगेगा। केयरफुली। प्लीज ड्राइव। यस करेक्ट। यहाँ पे आपका सफिक्स लग जाएगा एल वाई तो क्या हो जाएगा यहाँ पर carefully. Yes, next loudly. Yes, next वाले में आपका हो जाएगा he laughed loudly है ना। Yes, ma'am. Next मैम इसका हो जाएगा मैम recrossless. He was a clever and resourceless. हाँ क्या हो जाएगा resourceless. Yes. यहाँ पर हो जाएगा रिसोर्स लेस। नेक्स्ट रिस्पेक्ट ली रिस्पेक्टली। नहीं रिस्पेक्टफुली। नहीं बेटा रिस्पेक्टेबल है ना respectable. He is a respectable man. Next you should speak क्या होगा respectfully. Respectfully. You should speak respectful. Full. Full. Yes, you should speak respectfully to your parents. Next,
नेक्स्ट बताओ. वाइजलेस. यस. नेक्स्ट है आपका वाइस का क्या हो जाएगा. वाइस. नेक्स्ट द मेंबर क्या होगा यहाँ पर बताइए. मेंबरशिप. Yes, the membership of the club. So, membership. Yes, correct. Next, यहाँ पर she gave her husband a meaning. क्या होगा बताइए. मैम नहीं पता इसका होगा बेटा. मीनिंगफुल. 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 मीनिंगफुल लुक. नेक्स्ट ही वॉज मर्सी क्या होगा बताइए. टायरेंट. क्या होगा इसका. मर्सी. अब देखो मर्सी है तो मर्सी टायरेंट. ही वॉज अ मर्सी टायरेंट का मतलब क्या होता है बताइए. किसी को पता है व्हाट्स द मीनिंग ऑफ टायरेंट. वो हुक्म चलाता है ना. डिक्टेटरशिप जो करता है वो टायरेंट है. तो टायरेंट मतलब निगेटिव पर्सन और मर्सी मतलब दया. निगेटिव पर्सन मर्सी तो होगी नहीं दया तो होगी नहीं तो मर्सी को निगेटिव करना है. तो निगेटिव करने के लिए हम लोग नेस लगाते हैं. और जब भी वाई के आगे हम कोई भी कॉन्सोनेंट लगाते हैं तो आई हो जाता है. तो मर्सी लेस. सो ये हो गया आपका सफिक्स और प्रीफिक्सेस के. अब नेक्स्ट देखिए. चलो ये वाला तो एंड हो गया है. अब यहाँ पे कुछ चार्ट्स हैं जिनके थ्रू हम लोग प्रीफिक्सेस और सफिक्सेस को पढ़ेंगे. सो Yes. अब देखो यहाँ पर आपको दिखेगा ये एबल. आई बी एल ई एबल टू बी. अब ए सी वाई स्टेट ऑफ क्वालिटी. ये देखो यहाँ पर एबल से क्या बना. कंफर्टेबल टॉलरेबल अग्रीएबल केपेबल टेरिबल फ्लेक्सिबल पॉसिबल फ्लेक्सिबल रिस्पॉन्सिबल. तो ये हो गए आपके एबल से. एबल और आई बी एल और एबल. ए सी. ए सी से आपका स्टेट ऑफ क्वालिटी पता चलता है. कौन से वर्ड देखो ए सी से. Privacy, accuracy, है ना. Democracy, candidacy, bureaucracy, delicacy, fallacy, legacy, literacy. और क्या है आपका piracy. तो ये आपके कुछ C वाले वर्ड हो गए. अब age, age का जो है
एज का आपको बताना है सफिक्स लगा के. क्या क्या बनेगा देखिए, कवरेज, ब्रेकेज, ब्रेकेज, लीकेज, यूसेज, पोस्टेज, परसेंटेज, स्टॉपेज, माइलेज एंड मैरिज. ये हो गए आपके कुछ सफिक्सेस. ठीक, नेक्स्ट आ जाइए. यहाँ पे देखो आपके कौन कौन से हैं. यहाँ पे अल, शल, बट ट्रेनिंग टू हैविंग द कैरेक्टर ऑफ. अब अल से देखो पहला ही वर्ड है आपका नेचुरल, एक्चुअल, ओरिजिनल, एक्सीडेंटल, पॉलिटिकल, ऑफिशियल, एसेंशियल, फाइनेंशियल. नेक्स्ट ये क्या है, ये क्या लिखा है बताइए. पार्टियल, पार्शियल, पार्शियल. ये जो आई ए एल है ना, ये आपका शल पढ़ा जाता है ना, आई ए एल जो है इसको शल पढ़ेंगे. तो पार्शियल, प्रेसिडेंशियल, प्रेसिडेंशियल. नाउ नेक्स्ट क्या है आपका एंस, एंस है ना, एंस, एंस हो गया आपका और ये एंस हो गया सेकंड. तो क्या क्या होंगे इसमें देखिए, वर्ड पढ़ के बताइए क्या क्या है. एक्सेप्टेंस, एब्सेंटेड, क्लियरेंस, एब्सेंडेंस, इम्पोर्टेंस, परफॉर्मेंस, डिफरेंस, रिफरेंस, ऑकरेंस, डिफरेंस, एक्सटेंस, एक्जिस्टेंस, एक्सिस्टेंस, एंड, एंड, अर और. ये आपके कुछ सफिक्सेस हैं. सो ऐड दीज सफिक्सेस टू दीज रूट वर्ड्स एंड लेट्स सी व्हाट वर्ड इज मेक. Accountant, Correspondent, Driver, teacher, worker, doctor, creator. Yes. तो ये आपके थे कुछ fixes. समझ में आ रही कि नहीं बात? Yes, ma'am. बताइए prefix समझ में आ रहा? Yes, ma'am. ओके, नेक्स्ट देखिए एक और लिस्ट देख लीजिए थोड़ा. यहाँ पर देखो ए आर वाई, अरी. तो कौन कौन से वर्ड्स बनेंगे इसमें बताइए. देखकर बताइए क्या है, कौन कौन से वर्ड बनेंगे. एलिमेंट्री, यस. होनर, होनर, होनर एरी. Honorary, dietary, momentary, imaginary, budgetary, summary, dignitary, intermediary, imitary.
accessory, okay? So ये था आपका बच्चों prefixes and suffixes, इसका आपको होमवर्क दिया जाएगा, कर लीजिएगा। और आपकी हिंदी और इंग्लिश होमवर्क की जितनी भी आपकी कॉपीज है वो आप लोग लाकर सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है? Yes, ma'am. So, yes, ma'am. Okay, that is it for today. I will see you in the next class. Thank you all. Bye-bye. Thank you, ma'am. Bye, ma'am. Thank you, ma'am.